जवान सिंगल पसली का है, मगर उसका साहस, जिसको प्यार से सब कोई उसके दोस्त लोग टाइगर बोलते हैं, सचमुच हेडलाइट ऑन, सचमुच एक दिल से एक लड़का है। उनका पिताजी और माँ भी एक दूसरे को वहाँ नोच रहे हैं। ये क्या सब हो रहा है, मगर आप फिक्र मत कीजिए, आप भूल जाइए कि आपका बेटा है, यही सोचिए हाल में वो मेरा ही बेटा है।